अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके। नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभास साक्षी, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं रहस्यमय जगह के बारे में, जिसे रोने की दीवारों के नाम से भी जाना जाता है। धरती विविधताओं से भरी है, कहीं पर केवल जल है तो कहीं पर जीवन है। इसके बावजूद कई ऐसी रहस्यमयी जगहें हैं जिन्हें सुनकर रूह कांप जाती है, खासकर बरमुडा ट्रायंगल, जर्मनी का जंगल जैसी जगहें तो जानलेवा साबित हो चुकी हैं। रहस्यों से भरी दुनिया में एक जगह रोने की दीवारें हैं। ऐसा कहा जाता है कि इन दीवारों से आंसू बहते रहते हैं। अगर आपको नहीं पता तो आइए इस रहस्यमयी जगह के बारे में विस्तार से जानते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के हवाई राज्य में एक पर्वत है जो कि प्रशांत महासागर के किनारे स्थित है। यह समुद्र तल से 5148 फीट ऊंचा है। इतिहास के पन्नों को पलटा जाए तो पता चलता है कि 1982 में वॉल ऑफ टीयर्स स्थान पर अब तक की सबसे अधिक बारिश दर्ज हुई है। उस साल 17,300 मिलीमीटर यानी 683 इंचेस रिकॉर्ड बारिश दर्ज की गई थी। इस पर्वत को माउंट वायालीले भी कहते हैं। वायालीले का अर्थ होता है पानी का बहाव। इस पर्वत से अनेकों झरने गिरते हैं जो किसी एक जगह से निकलते हैं। इसका केंद्र ऊंची चोटी पर है जो किसी रहस्य से कम नहीं है। ये इस तरह से धारियां बनाकर गिरता है जैसे मानो पर्वत रो रहा हो और उसके आंसू कई दिशाओं में गिर रहे हैं। इस स्थान पर कैसे पहुंचे? यह किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। इसके केंद्र पर पहुंचना थोड़ा कठिन है क्योंकि वॉल ऑफ टीयर्स पर पहुंचने के लिए लंबी चढ़ाई चढ़नी होगी। खासकर घने जंगल में फिसलन वाले रास्ते पर चलना आसान काम नहीं है। इसके लिए चॉपर की सुविधा है। इसके साथ ही इस स्थान पर किस्मत का साथ होना बहुत जरूरी है क्योंकि इस स्थान पर हर समय काले और डरावने बादल छाए रहते हैं जिससे बिजली चमकने, बादल गरजने का दौर हमेशा चलता रहता है। कभी कभी नॉन स्टॉप भारी बारिश होती है। ऐसे में ये किसी एडवेंचर से कम नहीं है।